ভৌতিক জগৎ দেখে অনেক কষ্ট, একটা ভজন আছে, ওরে মো ভালো নাই লাগে ওরে মো ভালো নাই লাগে ওরে মো ভালো নাই লাগে জন্ম মরণ যারে সংসারে আছে বড় জন্ম জন্ম মরণ যারে সংসারে আছে কাহে কি বলতে বলো তার ভাই কাহে কি বলতে কাহে কি বলতে কাহে কি বলতে সংসার বহু প্রবলেম আছে কি নিয়ে আছে, অনেক প্রবলেম আছে। আজকে একটা মাতাজি ফোন করেছেন, কানছেন ওনার গৌ ছিলেন, গৌ বাচ্চা দেওয়া বলা থা, লেকিন বাচ্চা ডক্টর কো বুলাযা, নিকালতে নিকাল নিকাল নি পায়া, বাচ্চা সহি সে বাচ্চা মর গিয়া। अभी गाय का दूध निकालना चाह रहा है तो उसमें खून निकल रहा है, बेचारा बहुत रो रहा था। दूसरा एक जन फोन किया था, वो बताया था कैसे मेरा गला बहुत दुख रहा है, बहुत कष्ट में है। तो एक जन फोन किया कि हमारा कोरोना पॉजिटिव निकल गया है, हमारा तबीयत बहुत खराब हो गया है, आप प्रार्थना कीजिए। तो दुनिया में क्या है, बहुत ভালো না লাগে, তো ইসিলিয়ে দুনিয়া দুখালে হ্যাঁ ক্যা হ্যাঁ দুনিয়া দুখালে আছে, ভগবত ধাম যাতে হবে, ওইদিকে কোনো কষ্ট। তো ভগবত ধাম কিভাবে যাবে, ভগবত ধাম যাবে, ভগবত ধাম জানি কে লিয়ে চেতনা কো ভগবতময় বানানা। तो जैसे सूर्य में प्रवेश करने के लिए आदमी को अग्नि जैसा शरीर चाहिए, अगर आप अग्नि के अंदर प्रवेश कर जल जाएंगे, लेकिन आपका शरीर अग्नि जैसा होगा तो आप जलेंगे। इसीलिए हमें भगवान परम शुद्ध है, एकदम शुद्ध है, तो भगवान के पास जाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, शुद्ध बनना। जब तक हम शुद्ध नहीं होंगे भगवान के पास जा सकते हैं, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो हम लोग कथा करते इसके द्वारा क्या होंगे, हम लोग शुद्ध हो। इसलिए रोज हम लोग कथा सुनते हैं आके, ताकि धीरे धीरे कथा सुनते सुनते हम लोग का हृदय शुद्ध हो जाए। और कैसे पता चलेगा हृदय शुद्ध हो गया, बहुत अच्छा तिलक लगा लिया इसका मतलब हृदय शुद्ध है कि नहीं। किसी का बहुत शहर में अच्छा तिलक है, बड़ा बड़ा तिलक है, तो उसका मतलब हृदय शुद्ध है कि नहीं, हाँ कि ना, हाँ हाँ। तो
ভক্তজন বলছেন হ্যাঁ ভালো তিলক মতলব ভালো হৃদয় না, কতজন বলছেন কি ভালো তিলক পরন্তু হৃদয় ভালো নাই, দোনো গলত আছে। তিলক তিলক হ্যাঁ ফির ভি হো সকতা হৃদয় আচ্ছা হো সকতা হৃদয়, সির তিলক সে পতা নি কর সকতে কি হৃদয় আচ্ছা হ্যায় কি, কেসে পতা চলেগা কিসি কা হৃদয় বহুত আচ্ছা হ্যায়, কেসে পতা চলেগা ব্যবহার, কেসা ব্যবহার, আচ্ছা ব্যবহার মতলব কেসা, হ্যাঁ হৃদয় কিসি কা শুদ্ধ হো গিয়া মতলব উসকে হৃদয় মে ক্যা আগে জায়েগি, ও হমেশা কৃষ্ণ কা ইয়াদ স্মরণ করেগা, কৃষ্ণ কে বারে মে দূসরো কো বতায়েগা, জেসে প্রভুপাদ জি ও হমেশা দূসরো কো কিসকে বারে মে বতাতে থে, তো জিসকে হৃদয় মে কৃষ্ণ আয়েঙ্গে ও হমেশা দূসরো কো কৃষ্ণ কে বারে মে বতানা চাহিয়ে, কৃষ্ণ কে নিকট লানে কা প্রয়াস। প্রভুপাদ জি ইন্ডিয়া ছোড় কে কহাঁ চলে গয়ে, তো কিস লিয়ে কিন্তু উনকে হৃদয় মে ক্যা থে, আর হৃদয় মে কৃষ্ণ হোঙ্গে তো তিলক ভি আচ্ছা রহেগা, সাধারণ তো জিসকা আচ্ছা তিলক হোগা হৃদয় ভি আচ্ছা হোনে কি সম্ভাবনা, লেকিন জরুরি নিয়ে কি কেবল আচ্ছা তিলক ওয়ালে কা হৃদয় আচ্ছা, লেকিন ফির ভি জ্যাদাতর তিলক লগা রহা ইসকা মতলব এটলিস্ট কুছ তো হৃদয় শুদ্ধ হ্যায়, নাহলে তো সব লোগ থোড়ি না তিলক লগাতে, বহুত লোগ ইতনা সুন্দর সুন্দর তিলক লগা রাখতে হ্যায়, তো কোন কিতনা লোগ তিলক লগা রহে, বহুত লোগ তিলক নেই লগাতে, ইসকা মতলব তিলক লগা মতলব ভগবান কা স্মরণ কর রহা হ্যায় কি নাহি, লেকিন কেবল তিলক লগানে সে ভক্তি, ভক্তিমান ঠাকুর বলতে হ্যায় সারা গায়ে মাখিলে তিলক গৌর মিলে না, আমার মিঠাই মিলে না ভোলা মো গৌর মিলে না, সারা গায়ে মাখে তিলক গৌর মিলে না, পুরো শরীর মে আপ তিলক লগা লেগে তো ইসকা থোড়ি না মিল মতলব কে ভগবান মিলে, ও মাধ্যম হ্যায় समझ रहे हैं, एकादशी व्रत करना माध्यम है, लेकिन कोई केवल एकादशी व्रत करके सोचेगा कि भगवान मिल जाएंगे जरूरी, एकादशी व्रत एक माध्यम है समझ रहे हैं, लेकिन एकादशी व्रत करके ही केवल भगवान मिल जाएंगे ऐसा जरूरी, एकादशी व्रत करना है भजन करना है भगवान, तो मैं कथा किस लिए सुन रहे ताकि हमारे हृदय में ठाकुर आए, शास्त्र बोलता है भगवान की कथाओं को सुनने से सुप्त हृदय में कृष्ण प्रेम प्रकट होने लगता है, नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेम साध कबो ना श्रवण आदि शुद्ध चितो को रहो, हम लोग के सबके हृदय में कृष्ण प्रेम है लेकिन अभी ढका हुआ है, और जब हम लोग भगवान कथाओं को सुनते हैं तो वो बाहर आने, इसलिए कथाओं को सुनना चाहिए। तो कल हम लोग देख रहे थे नित्यानंद छोटे बच्चे थे, उनका मन किसमें लगा हुआ है एकदम कृष्ण में, कृष्ण की लीलाओं खेलते समय भी किसका लीला कर रहे हैं वो कृष्ण की लीला का ही स्मरण, हम लोग छोटे बचपन में खेलते थे तो ना कृष्ण के बारे में याद करते, हम लोग अपना छुआ छुई हम जीतेंगे हम हारेंगे, लेकिन नित्यानंद जब छोटे में बचपन में मित्रों के साथ खेल रहे हैं तो हर समय कृष्ण की लीलाओं का अनुकरण कर रहे हैं, पूतना कोई आदमी पूतना बन जाएगा दूसरा व्यक्ति, कभी शक्तासुर बना देंगे कभी वो लोग अघासुर का वध करेंगे, कभी धेनु का सुर कभी कालिया बना देंगे कभी गोवर्धन उठा लेंगे, इस प्रकार से वो लोग कृष्ण की लीला में मग्न थे, राम लीला कृष्ण लीला कोन शिशु बोले मुई आइलु रावण, कोन
शक्ति शेलहानी संबरल एत बोली पद्म पुष्प मालिन फलिया लक्ष्मणे रे प्रभु पड़िला तो कवि लक्ष्मण के भाव में वो रावण को बोलते हैं रावण मैं आ गया। तो रावण क्या करता है शक्ति बाण चला देता है इसके ऊपर लक्ष्मण जी को, लक्ष्मण जी गिर जाते हैं। तो एक बच्चा क्या करता है शक्ति बाण तो उनके पास था नहीं तो एक पुष्प फेंक देता है समझ रहे। और लक्ष्मण जी को पुष्प लगता है लक्ष्मण जी गिर जाते हैं नित्यानंद लक्ष्मण के रूप में गिर जाते। मूर्छित होइला प्रभु लक्ष्मणे रवावे जागे सब तब नहीं जागे तो मूर्छित तो लक्ष्मण मूर्छित हो गए सब लोग जगा रहे हैं नित्यानंद उठिए उठिए ऐसा मूर्छित हो गए उठी नहीं। ड्रामा चल रहा है क्या चल रहा है ड्रामा में नित्यानंद को गिर गए लक्ष्मण के भाव में और सब लोग उठा रहे उठो उठो लेकिन जगाए छुआ सब तबु नाही इतना लीन हो गए। यही लीनता चाहिए कृष्ण कथा में। जब कृष्ण कथा में ऐसी लीनता आ जाएगी तो भगवान प्राप्त परमार्थ धातु नाही तो बच्चा लोग जब बगल में आके नित्यानंद को छूने लगा देखा उसके शरीर में तो सांस भी नहीं आ रहा समझ रहे। सब लोग लगा कि ये चल रहा क्या लगता है सचमुच में ड्रामा करते करते मान लीजिए ड्रामा कर रहे हैं कोई बात समझ रहे और ड्रामा करते करते वो लक्ष्मण जी को तीर लगा गिर गया जमीन पे फिर हरि बोल हो गया। सब लोग अरे क्या हो गया क्या हो गया अरे हरि बोल उठो उठो वो उसका शरीर में सांस ही नहीं आ रहा। सब लोग रोने लगा कह रहे भाई ड्रामा करते करते मर गए। तो माता पिता जब सुने कौन थे नित्यानंद के पिता पढ़ाई पंडित और माता का नाम क्या था पद्मावती। तो सुनी पिता माता धाई नो सत्य देखे तो हल्ला हो गया ड्रामा टीम करे नितंद होश चला गया नितंद मर गए नितंद बोरे बच्चा मर गया छोटे बच्चे थे तो सब लोग उसका माँ बाप गांव में पूरा हल्ला हो गया रे बच्चा चला गया। तो नितंद माँ बाप भी दौड़ दौड़े आए देखे उसका तो सांस ही नहीं है और वो लोग एकदम रोने मूर्छित तो हो याद हो पोड़ी लाभूरी सर्वलोके आती होई राम स्मिते तो जब नित्यानंद के माँ बाप लोग आए तो बेहोश हो गए नित्यानंद को बेहोश देख के। वो लोग लगता है सोचे नित्यानंद चले गए तो हमारे जीवन का क्या फायदा इतना प्रेम था नित्यानंद को। शकल वित्तांत तो वे कोई शिशु गाना बोले बुझिला आवे
तो उन्होंने बताया ऐसे ड्रामा चल रहा था, एकाएक इसको फूल लगा और ये मर गया। तो कुछ लोग बोलते लगता है इसको भाव आ गया था। क्या आ गया था? ऐसा भाव आया कि चला गया, समझ रहे? बोलते दशरथ को भी ऐसा भाव आ गया था जब राम जी बन गए तो दशरथ राम जी की भीड़ में मर गए। वैसे ही जब नित्यानंद चले गए तो हड़ाई पंडित और पद्मावती भी के बोलो काचो काची आचे सोयाल हनुमान औसद होई बेकाल। तो कोई बोला अरे तुम हनुमान भूल गया, तुम उसको औषधि लाके देगा तो ठीक हो जाएगा। तो फिर याद आया अरे हाँ नित्यानंद तू बताए थे कि हम बेहोश हो जाएंगे तो हमने क्या लेके आना, औषधि लेके। पूर्वे प्रभु सिखाई छिले नो सोमारे कोड़ी ले तुम्हार बेड़ी कांध हमारे। तो नित्यानंद को पहले ड्रामा चालू करने के पहले बोल दिया देखो मैं लक्ष्मण का रोल प्ले करूंगा, मेरे को जब पुष्प लगेगा मैं गिर जाऊंगा, फिर एक व्यक्ति हनुमान का रोल प्ले करेगा वो क्या लेके आएगा, संजीवनी लेके आएगा तो हम ठीक हो जाएंगे। वो लोग ऐसा भूल गया जब नित्यानंद गिर गया तो वो लोग भूल गया कि ड्रामा चल रहा है, वो लोग सोचा ससुर मर गया, समझ रहे? तो वो लोग सब रोने लगा। तब कोई बोला अरे भूल गया तुमको औषधि लाने बोला था, बोला हाँ हाँ याद आया याद आया। क्षण कभी लंबे पाठा नाके दिले नित्यानंद पहले बोल दिया देखो मैं बेहोश हो जाऊंगा, थोड़ा देर रुकने के बाद हनुमान जी को भेज देना, जो लड़का हनुमान का रोल करता है उसको भेज देना, वो क्या लेके आएगा और मेरे नाक में जब औषधि डालेगा तो मैं निज भावे प्रभु मात्र हरिला अचेताना। देखी बड़ो भी कोलो अचेताना लक्ष्मण के भाव में आके नित्यानंद को एकदम बेहोश हो गए शक्ति बाण लगने से, और बच्चा लोग भूल गया कि ये ड्रामा चल रहा है। तो सोचा सचमुच में इसका धातु नहीं है, मतलब छन होई लेना सबे छाना सूरे उठ भाई बोली मात्र कांदे उठे तो सब लोग एकदम जब नित्यानंद को बेहोश हो गए तो लोग भूल गया कि अरे ड्रामा चल रहा है। वो लोग सचमुच में एकदम देख रहा नाक में सांस नहीं आ रहा, तो लोग सोचा शिक्षा भूल गया कि नित्यानंद बोलते मैंने क्या लेके आना औषधि लेके आना, लेकिन वो भूल गया। और बार बार बोला उठो नित्या, ए भाई उठो उठो निताय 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 उठो, लेकिन निताय तो लक्ष्मण का रोल में एकदम बेहोश। लोक मुखे सुनी को था आईले परण ते हनुमान काचे शिशु चलिल तोरण तो कोई बोला याद है याद है अरे हनुमान जी को औषधि लाने, तो बोला हाँ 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 हाँ। तो हनुमान जी औषधि लाने के लिए जाता है, तब एक और शिशु आ जाता है। आर एक शिशु पोते तो पतिर भेजे फल मुन दिया बाप धन्य करी हमारा आत्मा
बड़ो भाग्य तो रास्ते में हनुमान जी जब औषधि लाने जा रहे हैं बच्चा हनुमान जी के रूप में, तो एक और बालक तपस्वी का रूप में बैठा है, बोले हमारे आश्रम में रुकिए थोड़ा फल खाइए, बहुत दूर से आप चल रहे हैं। हनुमान जी रुकेंगे? हनुमान जी बोलेंगे, हनुमान बोले कार्य बारे बारे तो अभी मैं बहुत इम्पोर्टेंट काम में जा रहा हूँ, अगर काम हो गया पूरा तो आते समय तुम्हारे यहाँ फलूल। देखिए कैसी सेवा की भाव है हनुमान, सेवा के समय कोई डिस्टर्बेंस, सेवा में जा रहे हैं पहले सेवा कंप्लीट करेंगे फिर ही कुछ, समझ रहे हनुमान जी का ऐसा सेवा का। हनुमान जी सीखना चाहिए कैसा सेवा का भाव, जब सेवा हो उस समय कोई डिस्टर्बेंस, ऐसा नहीं कि सेवा कर रहे हो बीच बीच में माला कर रहे हैं और माला करते समय तो पानी भर लेते हैं, समझ रहे थोड़ा तो सा हरे कृष्णा टीवी भी देख लेते हैं, थोड़ा तो गप भी कर लेते हैं, सब सब कुछ एक साथ कर लेंगे, है कि नहीं। देखिए हनुमान जी को देखिए माला कर, सेवा करते समय वाह थके हुए कोई बोल रहा है थोड़ा खा लो, नहीं अभी सेवा चल रहा अभी अभी डिस्टर्ब, समझ रहे। इसीलिए बोले मेरा कार्य सेवा है, बहुत सारे भक्त लोग एकदम सेवा निष्ठ होते, सेवा में डिस्टर्ब नहीं होते। प्रभुपाद जी रात को 2 बजे से 12 बजे से लेके 4 बजे तक लिखते थे रोज रात, कहीं पर भी जाते थे लेकिन रोज अपना लिखते, कहीं कहीं पर लाइट नहीं होता जो लालटेन पर लिखते, लालटेन समझते जो मोमबत्ती टाइप, समझ रहे शीशा लगा हुआ था, तो रात को अंधेरा तो उसमें भी लिखते थे लोग। इस प्रकार से सेवा के लिए कितना तत्परता है। जब जयप्रदा महाराज मायापुर में इस्कॉन मंदिर का निर्माण कर रहे थे तो उस समय घर बनाने में क्या क्या लगता है, ईटा और बालू, सीमेंट और रॉड। तो टाटा नगर से रॉड आता था इस्कॉन का, ट्रक भर के लाता था वो लोग, तो बीच रास्ते में कुछ चोर लोग चोरी कर लेता था, ट्रक ड्राइवर क्या गिरा देता था आधा, समझ रहे मालिए 10,000 का रॉड लेके आ रहा है, 5,000 गिराते हैं किसी को बेच देगा, बोला गिर गया चोरी हो गया हमको क्या पता। इस प्रकार से बहुत दिक्कत, विदेशी लोग हैं विदेशी लोग को लूटो, समझ रहे तो 10,000 का रॉड में सब गिरा उड़ा देगा रास्ते में या किसी को बेच देगा और मिलेगा 5,000 का, सिर्फ 10,000 रुपया देने पर कितना मिलेगा, नुकसान हो जाएगा। तो महाराज स्वयं जाते थे ठीक है हम जाएंगे, चोरी वोरी होने का डर रहता था, तो महाराज क्या करते थे रोड के ऊपर सो जाएंगे, समझ रहे जो छड़ होता है छड़, और जाड़ा में छड़ जो है एकदम बर्फ हो जाता है, छड़ के ऊपर सो सकता है कोई, हाँ हम लोग कंबल चाहिए गद्दा चाहिए ई चाहिए ऊ चाहिए, महाराज ऐसे करके सो जाते थे छड़ के ऊपर, कि अगर छड़ काट के ले जाना है तो पहले मेरा शरीर काटना, अगर छड़ ले जाएगा पहले तो मेरा क्या करना पड़ेगा, छड़ ले एक भी छड़ ले जाना है तो मारा जाए पैसे पकड़ ले, छड़ लेना है मतलब शरीर काटना पड़ेगा, उसको बोलते हैं सेवा। क्या बोलते हैं, सेवा के लिए कुछ भी, समझ रहे तो हनुमान जी सेवा कर रहे हैं तो तपस्वी बोल रहा है हमारे आश्रम में खा लीजिए, बोले नहीं अभी क्या चल रहा है सेवा चल रहा है। तो भक्तों को सीखना चाहिए सेवा बड़े अच्छे से करनी चाहिए, हमारे काशी में सबको आते एकदम बढ़िया फीस बनाते एकदम चप चप सेवा करते रहेंगे कुछ भी खाएंगे, सेवा करके ही कुछ। उसके बाद यहाँ पर मैं देखा भक्त लोग
कथा चलती रहेगी, प्रसाद चालू हो गया लेकिन कोई प्रसाद लेगा नहीं, सब लोग कथा सुनते रहे, कथा उथा सुन के कंप्लीट होने के बाद ही प्रसाद ले। ये बहुत अच्छा वैष्णव का नियम। बहुत जगह पर लोग प्रसाद चालू हो गया सब चला जाए कथा सुन, अच्छा नहीं लगता। जब भगवान नहीं मिलेगा, नहीं मिले, कथा चल रहा है, कथा भगवान का यही सबसे बड़ा प्रसाद है, समझ रहे। इसीलिए हनुमान जी इतना खाने पीने से लोभित नहीं हुए, भूखे थे, बोला कि आइए मेरा घर में खा लीजिए, कंद फूल ले लीजिए थोड़ा। बोले नहीं, अभी क्या है, मेरा सेवा है। सुनी क्या से? सुनिया से, हाँ सुनिया से रामचंद्र अनुज शक्ति से वे तारे अतिव जाइयामी गंधव मदन औषध आनंदे रहे तहन जीवन बोला अरे पता है तुमको, रामचंद्र के छोटे भाई लक्ष्मण, उनको रावण ने शक्ति बाण मार के मूर्छित कर दिया है, इसलिए मैं गंध माधव में जाके जड़ी बूटी लेके आऊंगा, उनको जीवित करूंगा, इसलिए मैं अभी कुछ ग्रहण करूंगा, मैं रुकूंगा नहीं, मुझे अभी समय, अभी सेवा का समय है। तपस्वी बोला, फिर तपस्वी बोले यदि स्नान बोरी तो थोड़ा सा रुक के थोड़ा खाओ के चले जाइए। नित्यानंद सिखाय बालक कथा कहे, स्मित होइया सर्व लोक चाहि रहे, तपस्वी र भोले सब पर गेला स्थाने, जल था कि आरसी तो नित्यान सिखाए बाल के कथा कहे, विस्मित होइया सब लोग चाहे। तो नित्यान सबको ऐसा ऐसा इतना डिटेल सिखाया, सब लोग विस्मित है, इतना कैसे पता है इसको, इतना डिटेल लीला कैसे, तपस्वी मिलेगा, बोला था रुक जाइए खा लीजिए पी लीजिए, समझ रहे। तो इतना डिटेल किस कैसे पता था, कौन गाइड कर रहा था, नित्यानंद दो साल पांच साल का बच्चा सबको गाइड कर रहा है, ऐसे करना है ऐसे करना है ऐसे नहीं करना, समझ रहे। तो अभी वो तपस्वी बोला था रुक जाओ स्नान स्नान कर लो फिर जाना, कौन सा नंबर श्लोक था किधर चला गया, ठीक। तो जब उसने बहुत रिक्वेस्ट किया तो हनुमान जी वहां पर नहा ली सरोवर में, क्या कि वो क्या कर रहे तपस्वी बोले सरोवर गेला स्नाने जले थाकी तार आर शिशु, जैसे स्नान करने के लिए गए तो शिशु पांव पकड़ के उनका पकड़ लिया। कुंभीरेर रूप धरी जाए जले गैया, और किसका रूप ले लिया वो बालक, तपस्वी बालक,
समझ रहे, कुंभीर रूप धरी, कुंभीर रूप धरी जाए जले लैया हनुमान शिशु आने कुले थे, समझ रहे। और हनुमान जी बोले अच्छा ये दानव है, क्या है ये, मेरे को सेवा में रोकने के लिए आया। तो सेवा में पहले बहुत बार आपको क्या देगा, लोग लोभ देगा कि सेवा मत करो, रेस्ट ले लो, थोड़ा ये करो, माया क्या बोलेगा छोड़ दो अभी थोड़ा सा सो जाओ, फिर भी आप नहीं मानेंगे तो माया आपको कष्ट देगा, पांव पकड़ लेगा, खींच लेगा पूर्ण स्थान। तो हनुमान जी बोले अच्छा ठीक, वो हनुमान जी को टानने लगा, हनुमान जी उसी को टान के कुंभीर रूप धरी जाए के ले जले लैया हनुमान शिशु आने फूले थे, हनुमान जी उसको टान के जले। कतु खोने रोण गोरी जिनिया कुंभीर, आसी देखे हनुमान हर महावीर, तो फिर हनुमान जी क्रोकोडाइल को हरा दी कुंभी को। अब फिर जब उसके आश्रम में आए तो देखिए एक और बड़ा क्या आ गया, एक महावीर एक और धनुधर आ गया करने, मतलब सेवा में बहुत परेशानी आएगी जीवन, आप किस तरह की सेवा करेंगे तो जीवन में क्या आएगी, बहुत बहुत सारा आपका परीक्षा होगा, समझ रहे। आप माला जप करेंगे तो चालू बोलेगा अरे बोल, माला चालू कर दिया घर बर्बाद कर देगा। एक लड़का बेचारा माला करता है तो उसका घर में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, समझ रहे, तो उसका दादा बोलता है कि ये लड़का माला करता है इसलिए हम लोग घर में प्रॉब्लम, समझ रहा है। सचिन माला करने से प्रॉब्लम होता है घर में, लेकिन उसके घर में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो क्या बोल रहा है, क्योंकि माला करता है ना हमारा पोता इसीलिए क्या हो रहा है घर में प्रॉब्लम। तो माला करेंगे तो बहुत लोग बहुत कुछ बोलेगा। तो हनुमान जी के जीवन में क्या सेवा करें तो बहुत, कभी तपस्वी बोल रहा है खा पी लो, फिर बोल रहा है उसको पांव पकड़ के टान ले रहा है पानी के अंदर, फिर उसके बाद बाहर आया तो फिर एक राक्षस आ गया, आर एक शिशु धोरी राक्षसी रकाचे, हनुमान खाई बार जय थार पाछे, कुंभीर जी नीला मोरे जीनी बाके मोरे, तुम खाइया तो बेखे बाजिया बेलक मोरे, अरे आओ मेरे से लगड़ा करो, तुम कुंभी को जीत लिया तो क्या मेरे को भी जीत लेगा, कैसे तुम खा जाएंगे हम क्या करेंगे, खा जाएगा तुमको, तुम हनुमान को कैसे रक्षा करेगा। हनुमान जी गुस्सा आ गया, बहुत हीरो बन रहा। हनुमान बोले तोर रावण कुकुर, कारे नाही बंधु बुद्धि तुरि पाल दूर, तो समझ गया किसका क्या है, रावण का आदमी है, गुस्सा आ गया उत्तर रावण मत रखा है कुत्ता है, समझ रहे, रावण कुत्ता है तो नहीं तुम उसको बुद्धि नहीं है, रास्ता से हटो तुम मार देंगे, समझ रहे। हनुमान जी पूरा फॉर्म में आ गए, ऐ मत दुई जन होए काला गाली, तो बोलता है तुम रावण का आदमी तो रावण का कुत्ता है, तुम ही कुत्ता है ई, उसके बाद ई जो है बोलता है तुम रावण बंदर है, बंदर कहीं का तो तुम कुत्ता हो बंदर, ऐसे करके झगड़ा होने लगा गाला गाली। फिर उसके बाद चूल्हा चूली, से हो चूल्हा चूली सबे गीला की,
फिर अभी बात से क्या हुआ, एक दूसरे का बाल न छूने लगा। हाँ, छोड़ यार तुम, छोड़ दे चूल्हा चूल्ही। फिर उसके बाद हरी बोल हरी बोल, कथो गाने से को तू के नहीं रखे। बहुत देर तक हुई दुआ, लेकिन जीत किसकी हुई? हनुमान जी की, हनुमान जी की। जय श्री राम। हनुमान जी जीत गए और राक्षस। वैसे यहाँ भगवान की सेवा करेंगे तो क्या होगा, थोड़ा बाधा माया आपको परेशान करेगा, लेकिन हमको डरना नहीं है। जीत किसका होगा? कभी कभी जब करेंगे मन में गलत विचार आएंगे, आप हरे कृष्णा करने के लिए बढ़िया एकदम शुद्ध जीवन जीने का प्रयास करेंगे, फिर भी कुछ उल्टा पुल्टा खाने का मन आएगा, कुछ उल्टा पुल्टा विचार आएगा, तो उसको क्या करना है, हरा देना है। हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम, हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे राम हरे राम राम। तो उसको हमें जैसे राक्षस आता है, वैसे हमारे मन में भी क्या आते, गलत गलत विचार, लोभ का विचार आता है। हम हरे कृष्णा करेगा फिर सब लोग हमको प्रणाम करेगा, फिर हम बहुत बड़ा भक्त बन जाएगा, हमारा दीक्षा हो जाएगा, फिर हमारा दूसरा दीक्षा हो जाएगा, फिर हम प्रवचन देगा, फिर हजार लोग हमको दंडवत मारेगा, फिर हम बड़ा गुरु बन जाएगा, फिर ऐसा हो जाएगा, फिर हमको ये हो जाएगा वो हो जाएगा। समझ रहे ये क्या है? राक्षस है। ऐसा विचार क्या है? समझ रहे? तो वैसे ही हमें भगवान की सेवा करते समय बहुत सारा कुमी आएगा और राक्षस आएगा, लेकिन हमें क्या करना है, भगवान को हनुमान जी की तरह एकदम आगे बढ़ना है, युद्ध करना है माया से, और फिर भगवान की सेवा, माया को हटा के फिर सेवा करनी है। गंध माधव में पहुंच गए, वहां कौन पहुंच गए? बालक जो हनुमान जी का रोल कर रहे हैं। चहि गंध बेर बेश हरि शिशु गंध, दास बार संग युद्ध होय कथ कंद, फिर वो गंध माधव पहुंच गए तो कुछ गंधर्व लोग युद्ध करने लगे कि तू हमारा पर्वत पे कैसे आ गया, उनको भी हनुमान जी ने हरा दिया। समझ रहे? युद्ध पराजो एक ओरी गंधवेर गण, किरे कोरी आनी ले गंध मदन, तो हनुमान जी ने गंधर्वों को भी हरा दिया। उसके बाद वो जब गंध माधव को देखने लगे कि जड़ी बूटी कहाँ है, तो उनको समझ में नहीं आया जड़ी बूटी कौन सा जड़ी बूटी है, बहुत सारा जड़ी बूटी है, उनको समझ में नहीं आया क्या करें। समझ रहे? जैसे मान लीजिए कुछ साग लाना है आप खेत से, एक पर्टिकुलर साग खाने से ठीक हो जाएगा मान लीजिए बीमारी, और आप खेत में गए आपको समझ में नहीं आया साग, सब पूरा खेते उठा के लिया, तो हनुमान जी क्या कि पूरा पर्वते उठा लिए, चलो इसी में कहीं पर लेके चलते इसी। समझ रहे? सिरे कोरी आनी लेना गंधर्व, क्या सेवा का भाव है, देख पूरा पर्वत उठा के ले। अरे एक शिशु तो ही वैद्य रूप दो, तो दूसरा जो स्टूडेंट था जो रोल प्ले कर रहा था डॉक्टर का, सुसेन का, उसने क्या किया, औषध को नाक में श्री राम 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 बोलते हुए। तो औषधि से आदमी ठीक नहीं होता है, औषधि के साथ साथ क्या होना चाहिए भगवान का, ऐसा थोड़ा ना सब औषधि से ठीक हो जाता है। बहुत बार स्त्री भी सही होती है, पुरुष भी सही होता है, फिर भी बच्चा, केवल स्त्री पुरुष के मिलन से बच्चा नहीं हो जाता, भगवान की कृपा होगी तभी बच्चा
तो बहुत भाई स्त्री भी शक्तिशाली होती है, पुरुष भी शक्ति, लेकिन बच्चा नहीं होता। वैसे ही मेडिसिन जो है दवा बहुत बार काम नहीं, भगवान से इसे प्रार्थना करना चाहिए। मेडिसिन भी खाना चाहिए, ऐसा नहीं खा सकते, लेकिन भगवान का नाम लेने से ही मेडिसिन काम। और कभी कभी आप बिना मेडिसिन के भगवान का नाम लेंगे तो ठीक अपने आप। इसलिए हमेशा भगवान का नाम लेना चाहिए, हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम। भगवान का नाम औषधि है, सबसे बड़ा औषधि राम बाण बुलाया। जब कोई मेडिसिन काम नहीं करता, कोई औषधि काम नहीं करती, ये काम हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे कृष्णा कृष्णा हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। कृष्ण कृष्ण हरे हरे राम हरे राम राम हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे हरे भगवान के शुद्ध नाम हमेशा लेते रहना है। डॉक्टर भी यही बोलता है, आशुतोष का पांव टूट गया था, डॉक्टर बोला कि हमने हड्डी बगल में ला दी है लेकिन जुड़ने का काम भगवान ही, कोई दवाई से नहीं जुड़ सकता, अपने आप भगवान की इच्छा होगी तो। और आप लोग सब इतना प्रार्थना किया इसलिए वो जल्दी जुड़ गया, समझ रहे। तो भक्तों की प्रार्थना का बहुत, तो जैसे औषधि दिया श्री राम बोलते हुए वैसे नित्यानंद को क्या हो गए, हरि बोल उठ गए, हरि बोल नित्यानंद महाप्रभु की रात करे देखी पिता माता आदि हाथे सर्व जोरे पंडित सकल बालक हरि नमः
सभी बोले बापैया कोठा इस प्रकार से सिद्धांत तो खड़े हो जाते हैं, हड़ाई पंडित उनको आलिंगन कर सब लोग हंसने लगते हैं और पूछते विस्मित होंगे कि बेटा कहाँ से सब लीला सीख रहा है तू, इतना डिटेल में कैसे सीख लिया तू, हम लोग रामायण पढ़ के भी हम लोग इतना डिटेल नहीं पता, तेरे को इतना कैसे पता। तो सिद्धांत को हंसने लगते हैं, हंसी बोले प्रभु मोरा तुम किसान को हंसने लगे, बोले मेरा सब लीला है, मेरा क्या है साहब, इसको पता नहीं चल रहा है कि वो नित्यानंद को सत्य बोलने लगे, सोचा बच्चे ऐसे ही बोल रहे। प्रथम वयस का रूप इतना सुंदर था, इतना उसका कोमल शरीर था, कोई उसको गोदी में लेने के बाद उसका मन नहीं करता था, इसको नीचे इतना सुंदर नित्यानंद। सर्वलोके पुत्र होते बड़ो स्नेह आसे जीनीते न पारे के हा विष्णु बहे तो सब लोग अपने पुत्र से भी ज्यादा स्नेह किससे करते थे, नित्यानंद से। लेकिन सब लोग समझ नहीं पा रहे थे ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि नित्यानंद को अपनी माया फैला के नमोते शिशु तो बचपन से श्री नित्यानंद प्रभु कृष्ण लीला को छोड़ के और किस चीज का स्मरण, तो माँ बाप का फर्ज बनता है अपने बच्चों को कृष्ण लीला सुनाए, राम लीला सुनाए। आजकल बच्चा केवल क्या सीखता है, समझ रहे बाबा ब्लैक स्लीव हैव यू एनी बोलर, उससे जगह हम लोग उनको भगवान की लीला सुना सकते हैं, समझ रहे। आजकल उल्टा पुल्टा सुनता है, बच्चे में सुनने की शक्ति है, उसके अंदर बुद्धि विकसित होती है, उसको भगवान की कथाएं सुनानी चाहिए। नित्यानंद प्रभु तो एकदम हर चीज भगवान की लीलाओं को याद कर रहे थे, बच्चे को माँ बाप जैसा इनपुट देंगे वैसा बच्चा, इसलिए जब स्त्री गर्भवती होती है तभी भी उसको कथा सुननी होती, ताकि बच्चे को भी कथा कला, जैसे कयाधु जब गर्भवती थी हिरण्यकश्यपु की पत्नी, हिरण्यकश्यपु तपस्या करने गए थे, कहाँ गए थे, तो देवताओं ने आक्रमण कर दिया, कयाधु को मारने लगे, तब नारद मुनि जाके रोका है, इसके घर में महाभागवत से मत मारो, तो इंद्रदेव नहीं मारे, कयाधु को अपने आश्रम में ले आए, कौन, नारद मुनि, और कयाधु नारद मुनि से रोज कथा सुनने लगी। और गर्भ में कौन था, प्रहलाद, कयाधु तो सो जाती थी कथा में, लेकिन कथा कौन सुनता था, और कथा सुनने मात्र से, गर्भ में कथा सुनने से प्रहलाद क्या बन गए, प्रहलाद महाराज। इसलिए माँ बाप का कथा सुनने से बच्चे कोई फायदा, आजकल माँ बाप क्या देखेगा, टीवी देखेगा, मोबाइल चलाएगा, फेसबुक चलाएगा, व्हाट्सएप करेगा, ये करेगा वो करेगा, और बोलेगा बच्चा तुम्हें समझ, तुम क्या करो भगवान का लीला सुनो, तुम जाओ बढ़िया से ट्रेनिंग लो प्रभु जी के अंदर। अरे कैसे होगा, अपने करेगा गड़बड़ तो बच्चा क्या करेगा, बच्चा तो वही सीखेगा, समझ रहे। तो माँ बाप का भी फर्ज बनता है कि अच्छे आचरण खुद भी करें, ताकि बच्चे को अच्छा संस्कार, वो लोग भी कृष्ण, उनको भी भागवत पढ़ना चाहिए, उनको भी गीता पढ़नी चाहिए, उनको भी भगवान के
सेवा करनी चाहिए, मंगल आरती करनी चाहिए भगवान का। गोपाल जी के पिताजी रोज सुबह भगवान की आरती करते, गोपाल 7 बजे उठते थे तो घंटी की आवाज सुनाई देते उठते, टन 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 टन, देखते थे पिताजी क्या करे, राधा गोविंद की पूजा। तो गोपाल जी के चित्त पे बड़ा सुंदर संस्कार पड़ा कि जीवन में सबसे पहले क्या करना चाहिए, भगवान की। अब मान लीजिए पिताजी उठता बोलता चाय लाओ, क्या लाओ मेरे लिए, चाय लाओ, दिन उसका कैसे चालू होता है, पाप से। सबसे पहले दिन में उठने के साथ उसको क्या चाहिए, चाय, समझ रहे। तो जीवन में सबसे पहले वो क्या करता है, चाय को देखता है। तो पाप को देखेगा जीवन में सबसे पहले, तो बच्चा क्या सीखेगा, वो बोलेगा सबसे पहले उठ के सिगरेट लाओ, बाप का बेटा मतलब बाप से तो बेटा सवा से। तो अब बाप आज क्या चाय पी रहा, तो कल बेटा दारू पिएगा, है कि नहीं। तो बोले पिताजी से, पिताजी जितना किया उससे ऊपर होना चाहिए, है कि नहीं। तो पिताजी का तो हमको वंशज एकदम ऊपर बढ़ाना है, तो एक ऊपर बढ़ाएगा। इसीलिए माँ बाप को बहुत सुंदर आचरण करने की आवश्यकता होती है। तो नित्यानंद वो हमेशा अच्छा हम देख रहे हैं बचपन से, उनकी किस तरह की लीला कर रहे हैं। वैसे हमारे लिए बहुत जरूरी है कि जो भी गार्जियन है उनके लिए जरूरी है कि वो लोग क्या करें, बच्चे को अच्छा संस्कार। उसके लिए क्या करना पड़ता है, तपस्या करें, अच्छे कपड़े पहनने चाहिए, कुछ भी कपड़ा पहन के घूमते हैं लोग तो बच्चा भी वैसे ही बनेगा। माँ खुद ही कुछ भी पहन के घूम रही तो बच्ची क्या करेगी, भी वही सीखेगी, समझ रहे। माँ सही कपड़ा पहनेगी तो बच्ची भी वैसा ही कपड़ा पहनेगी, माँ उल्टा पुल्टा पहनेगी तो बच्ची भी वैसा ही पहनेगा, और एडवांस वर्जन, समझ रहे। वो उस और कपड़ा खोल के रखेगा, यहाँ पर छेदा कर लेगा, वहां छेदा कर लेगा, समझ रहे। माँ थोड़ा छेदा करेगा तो पूरा छेदा। तो इसीलिए बहुत जरूरी है हर चीज में। अब बहुत लोग रोज सुबह जप करता है तो बच्चा को भी प्रभाव पड़ेगा, समझ रहे। तो इसलिए माँ बाप का फर्ज बनता है कि बच्चे को अच्छा संस्कार दे, तब बच्चे भी कृष्ण के बारे में सोचेंगे, और जब कृष्ण के बारे में सोचेगा तो उसका हृदय शुद्ध हो जाएगा और सबका भला करेगा। आज लोग बोलते हैं, एक व्यक्ति मुझे मिले, वो बोल रहे थे हमने 35 साल प्रभु जी अपने बच्चा लोग को परवरिश करने में उनको बड़ा कर दिया, जॉब दिला दिया। मैं बहुत अच्छा बात है, आप तो गंगा नहा लिए, बच्चा लोग को आप जॉब दिला दिए। मैं नहीं प्रभु जी, जीवन में बड़ा दुख रह गया। बोला क्या दुख रह गया, बोले प्रभु जी अब हम तो टैक्सी चलाता था, गाड़ी चलाता था, सुबह 4 बजे आता था, रात को 10 बजे 11 बजे आता था, बच्चा सो जाता था, बच्चा से बात नहीं कर पाता था। अब हम पैसा उसका कमा लिया, बच्चा लोगों को जॉब करवा दिया, पैसा है उनके पास, अब हम सोचता उन लोग से बात करें अपना बच्चा लोग के साथ समय। तो हम बच्चा लोग को बोलता है चलो बेटा से बात करें, बोलते हैं मेरे पास समय नहीं, अभी मेरे पास अभी हम काम करें, अभी हमारा जॉब चल रहा है, बात आपसे। सोचिए बेचारा 35 साल काम किया, समझ रहे। अब बच्चा लोग बोलता हमारे पास समय, बच्चा लोग से बच्चा लोग कृष्ण भक्ति नहीं दिया, संस्कार नहीं दिया, अब बच्चा लोग भी बोलता है कि हमारे पास समय, तो क्या फायदा हुआ 35 साल इतना मेहनत कर, इतना पैसा कमाया, बच्चा लोग पढ़ा लिखा के बढ़ा करके उनको जॉब दिला दिया, लेकिन भक्ति नहीं दिया। तो आज वो लोग बोलता हमारे पास समय नहीं, हमको आपके साथ समय, हम आपका समय नहीं बिता सकते, हमारे काम है। तो बेचारे बहुत दुखी थे। तो इसलिए बहुत जरूरी कि हमारे बच्चों को क्या दे, भक्ति का संस्कार दे, समझ रहे। भक्ति का संस्कार नहीं देंगे तो फिर बच्चा कुछ भी करेगा। अब एक बच्चा का माँ पूरा परेशान, कोई आदमी से जाके बाजार में पैसा उठा ले 2 लाख रुपया 4 लाख रुपया, और माँ बेचारा परेशान। तो इस प्रकार से नित्यानंद जो है बचपन से कृष्ण लीला बिना आज ना जा करे। पिता माता गृह छाड़ी सर्व शिशु नित्यानंद समी सर्व प्राण।
सब लोग अपने जितने भी नित्यानंद के संगी थे, मित्र थे, वो घर बार छोड़ के दिन भर किसके साथ समय बिताते थे। तो माँ बाप भी कितने खुश थे कि हमारा बच्चा भगवान के बारे में कुछ सीख रहा है। वो लोग भी कभी उन पर प्रतिशोध प्रतिरोध नहीं लगाते। सब शिशुर पाए बहु नमस्कार। नित्यानंद संगे वृंदावन दास ठाकुर बोले, मेरा प्रणाम है उन बच्चों का, जो बच्चे लोग नित्यानंद के साथ भगवान के ड्रामा कर रहे हैं, लीला कर रहे हैं, उनके चरणों में मेरा, छोटे बच्चे लोग भी भगवान का स्मरण कर रहे हैं, ऐसे बच्चों पर मेरा भी प्रणाम। तो कोई बच्चा अगर भगवान की सेवा कर रहा है, मैं देखता हूँ बहुत सारे बच्चे रोज मंगला आरती में रोज जप करते सुबह सुबह, तो ऐसे बच्चों को हमारे क्या होना चाहिए, उनके चरणों पे प्रणाम होना चाहिए। छोटा बच्चा होके रोज मंगला आरती आता है, करताल बजाता है, भगवान का प्रसाद लेता है, भगवान का नाम जप करता है, तो ये कितना सुंदर संस्कार है। तो ये बोल रहे हैं ऐसे शिशु के चरणों में मेरा क्या है, नमस्कार। मत क्रीड़ा करी नित्यानंद शिशु वैते कृष्ण लीला बिना नहीं अनंतर लीला के बारे बारे आहार कृपाए जिनारे तो यहाँ पर तो दो चार लीला बताई गई है कि कैसे लक्ष्मण का रोल करते हुए बेहोश हो गए, संजीवनी लाई गई, ये सब हुआ, ऐसे लाखों लाखों लीला वो लोग करते थे रोज, घंटों घंटों लोग भगवान की लीला का अनुकरण करते रहते थे। और जो भाग्यशाली है उनको हृदय में चीज का अनुभूति, आहार कृपा जैन मत स्फुरे। तो आप लोग अगर भगवान की भक्ति अच्छे तो आपके हृदय में भी लीला स्फुरित। नमते द्वादश वसर पातितो ये नित्यानंद चरी लेना हरे कितने साल तक नित्यानंद ने बचपन की लीलाएं की, 12 साल। उसके बाद कहां निकल गए, तीर्थ यात्रा में। कितने दिन का यात्रा किया उन्होंने, 2 दिन का, हम लोग वृंदावन जाते 3 दिन 4 दिन, मायापुर यात्रा 2 दिन 3 दिन। कितना दिन का यात्रा किए नित्यानंद को, 20 साल। कितना दिन का यात्रा किए, 20 साल तक यात्रा किए। 12 साल का घर से निकले, 32 साल तक तीर्थ करते, समझ रहे हैं, घर फिर आया नहीं, समझ रहे। तीर्थ यात्रा को ले तबे से आई लेना चैतन्योचर तो कितने दिनों तक यात्रा की, 20 साल पूरी बसों, समझ रहे हैं, सब लोग यात्रा के लिए रेडी है, पूरी बसों यात्रा करने में लगेगा, समझ रहे हैं। तो नित्यानंद तीर्थ यात्रा सुना आदि खंडे जे प्रभु रे नंदे दुष्ट पापिष पासंदे जे प्रभु करीला सर्व जगत उद्धार
तो नित्यानंद ने 20 वर्ष तक क्या किया, कृपा करके उनकी तीर्थ यात्रा के बारे में सुनिए। जो लोग पापी है, दुष्ट है, वो लोग इन लीलाओं का सही से आदर नहीं कर पाएंगे, वो लोग क्या करेंगे, निंदा। लेकिन नित्यानंद को क्या है, करुणा समुद्र है, उनकी करुणा से हम लोग चैतन्य महाप्रभु की लीला को समझ। सुन श्री चैतन्य प्रिय तो मेरा कथाना, तो ध्यान से सुनिए नित्यानंद तूने कहाँ कहाँ। प्रथम च लीला प्रभु चित्तव कृष्ण, तबे वैद्यनाथ मने लीला केशव, तो इधर से बंगाल से कहां से निकले थे नित्यानंदपुर, एक चक्र बंगाल से निकले, वक्रेश्वर गए, वैद्यनाथ गए, फिर वहां से गया गए, कहां गए, गया की या काशी गेला शिव राज धाड़ी, ए जो ही धारा बहे गंगा गंगा देखी बड़ा सुखी नित्यानंद राम, ए स्नान करे पान करे आरती मांगा, गया गए वहां से काशी गए, काशी में गंगा में क्या किए, स्नान किए, पानी पिए, बड़ा आनंद। तो तीर्थों में जाना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए भक्तों को, गंगा स्नान के लिए तीर्थों में जाना चाहिए, उससे क्या होता भक्ति। कितने लोगों को तीर्थ जाने की इच्छा है, तीर्थ जाना चाहिए, आसपास बगल बगल छोटे छोटे तीर्थ जो है जाना चाहिए। तो हमारा इच्छा था एक दिन आप लोग तीर्थ लेके जाने, स्पिरिचुअल पिकनिक, सुबह जाएंगे रात तक वापिस, सब लोग रेडी हैं। तो इस प्रकार से तीर्थों में जाना चाहिए भक्तों के संग में, और भक्ति अपनी बढ़ानी चाहिए। बगल में तीर्थ है बहुत सारे, गंगा सागर है, समझ रहे, गंगा सागर जाना चाहिए आदमी को, नहीं तो तमलुक धाम है बगल में, है आप लोग महाप्रभु का मंदिर तमलुक धाम, तमलुक धाम में महाप्रभु का मंदिर है बहुत सुंदर, गंगा सागर है। हाँ होटल में थोड़ी ना खाए, अरे हम लोग यहीं से बना के ले जाए, अच्छा ठीक है, हमें यहीं से बना के ले जाएगा गरम गरम, ठीक है। जो भी है कहाँ चलना चाहिए, तमलुक की गंगा सागर, कितने लोगों को तमलुक जाने का इच्छा है, सब लोग तमलुक, एक एक हाथ उठाई, तमलुक कितना लोगों को जाना है, 1 2 3 4 5 6 7 और गंगा सागर, अच्छा गंगा सागर के थोड़ा सा बोट उठ से जाना पड़ेगा, हम लोग चाहते हैं सुबह जाए रात तक आ जाए, रुकने उकने का झंझट नहीं करना, समझ रहे, हाँ वही इच्छा हम, समझ रहे, कब चलना चाहिए, हाँ संडे, बंगाली न्यू ईयर कब है,
14 15 अप्रैल, 14 अप्रैल, 15 अप्रैल, पहला बैसाख में गंगा सागर या तमलुक, गंगा सागर ठीक, गंगा सागर में बोट वोट देखना पड़ेगा, बोट वोट के देखते होंगे। हमारी इच्छा है एक दिन जावे, सकाल वेला जावे, रात्रि वेला तक फिर आज पे गंगा जी के स्नान करवे, गंगा सागर भालो आछे, कुछ कथा उथा होवे और भालो प्रसाद ओ दिखे व्यवस्था की भावे कर, प्रसाद प्रसाद की भावे हो, मुड़ी है प्रथम प्रसाद दिखे की मुड़ी खावे के ज्यादा कथा आपनी सब तपस्वी आज होगी सन्यास हमें की भावे केवल हमें की भावे एकदम उपवास सब सामान लेके जाएगा इधर से टोलर टोलर देखे ले जाते पर ठीक आछे ठीक आछे किछु व्यवस्था कर में सब माताजी अपने घर दिखे एक एक आइटम नहीं है आज दिन और सबाई वही दिखे पिकनिक कर में कर लड्डू कर जे की भावे कृष्णा सबाई मित्र छिलो सब सकाल बेला जाबे और टिफिन ले जा रहे हाँ क्या टोलर टोलर एकदम सकाल बेला जाबे सकाल बेला जाबे रात्रि बेला आसे बोर्ड के किछु दिक्कत होवे तब लोग जाबे